नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube चैनल बाइक टच रिपेयर में स्वागत है। वीडियो आप जो देखते हैं उसके नीचे में सब्सक्राइब का ऑप्शन है रेड कलर में, उसको सब्सक्राइब कीजिए। चेन सेटिंग से टाइट करना और चेन सफाई हम आज इस वीडियो में देखते हैं, और संक्षिप्त में ये वीडियो पहले जो देखे हुए थे पार्ट 1 में। आइए चेन कवर को डीजल में साफ करते हैं, छोटा और बड़ा दोनों को। फिर पानी से, प्रेशर है तो पानी से, नहीं तो कपड़ा से साफ कर दीजिए। चेन को डीजल में डुबा के रखिए, फिर ब्रश में साफ कर दीजिए। साफ हुआ उसको मार दीजिए। फिर ग्रीस लेटर में, ग्रीस अंदर में है, ये ग्रीस है, इसके अंदर में डुबा देते हैं, क्योंकि ग्रीस को गर्म करके आयल के रूप में हो गया है वो। थोड़ी देर डुबा के रखते हैं, उसके बाद हम उसको बाहर करते हैं। बाहर करके हैंगर में फिर उसको रख देते हैं। थोड़ी देर रखने के बाद ठंडा हो जाता है चेन, और ग्रीस अंदर में लुब्रिकेशन सिस्टम होके रुक जाता है। डायरेक्ट ग्रीस लगाने से बचें। या चेन धुलाई करके आप 90 नंबर का ऑयल यूज करें। ओरिंग वाला गाड़ियां रहता है जिनका चेन को साफ करना पड़ता है, जिसमें चेन कवर नहीं रहता, खाली डीजल से साफ कर देंगे पहले। फिर उसके बाद 90 नंबर ऑयल प्लस डीजल दोनों को मिक्स वाले में डुबा के रख देंगे, और उसका निकाल के लगा लेंगे। जब भी ओरिंग वाला गाड़ी में अगर ऑयल डालना रहेगा तो 90 नंबर ऑयल प्लस डीजल का मिश्रण ही डालेंगे। बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए आप चेन का स्प्रे यूज कीजिए, उसमें चेन की लाइफ बनी रहेगी, जिससे चेन कभी जल्दी से खराब नहीं होगा। जब भी चेन को लगाते हैं तो चेन लॉक नया डालेंगे, और 90 नंबर ऑयल सामने इस पैकेट के जो छोटा बोल्ट लगा हुआ है, इस पैकेट के पास पत्ती, वहां पे 90 नंबर का ऑयल डालेंगे। पहले ढीला करने का तरीका देखते हैं अपन। 22 नंबर ढीला किया, 17 नंबर राइट साइड का जो बोल्ट है उसको ढीला कर दिए। उसके बाद नीचे में 14 नंबर का ताम रॉड का बोल्ट ढीला कर दीजिए। हीरो होंडा में जरूरत नहीं है ताम रॉड को ढीला करने के लिए। ब्रेक को ढीला कर दीजिए। लेफ्ट साइड में जो इस पैकेट का रहता है वो बोल्ट आप ढीला कर दीजिए, 2 चूड़ी। फिर आपका इस जो चेन एडजस्ट टाइट करते हैं उसको लॉक 2 बोल्ट रहता है उसको ढीला कर दीजिए दोनों साइड का। चेन टाइट करने का आसान तरीका है, या तो विंडो को देखकर टाइट कीजिए, या मेन स्टेशन से उतार कर गाड़ी में कस्टमर है जैसे उसको बैठा कर रखिए, उसके बाद आप उसको चेन को टाइट कीजिए। फिर चेन को एडजस्ट कीजिए। एडजस्ट करने के बाद फिर चक्का घुमा के ब्रेक को दबा के छोड़ दीजिए। लेफ्ट साइड में जो हाफ एक्सल का नट है उसको आप टाइट कीजिए। राइट साइड का जो सेंटर नट है उसको आप टाइट कीजिए। फिर ताम रॉड का जो नट है उसको आप टाइट कीजिए। फिर आपको सर्किल ब्लॉक लगा दीजिए। ब्रेक लगा कर देखिए, लगेगा तो टाइट कीजिए। उसके बाद लास्ट में जो चेन एडजस्टर के 2 बोल्ट रहते हैं, लॉकिंग बोलते हैं उसको, चेन एडजस्टर पत्ती को लॉक करना, उसको आप लॉक कीजिए दोनों साइड का। अगर लॉकिंग नहीं करेंगे तो इसी चलते चेन बार बार ढीला होता रहता है और आवाज आता रहेगा। मेन रीजन ये है आपका। बाइक टच रिपेयर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।